हंगामा आज मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में भी विधानसभा सत्र शुरू होने पर होता है, जहां कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद आज कांग्रेस विधायक हाथ में बच्चों के पुतले और कफ सिरप की बोतल लेकर प्रदर्शन करने पहुंचे। विधानसभा का सत्र मध्य प्रदेश में आज शुरू हुआ है और पहले ही दिन कांग्रेस ने छिंदवाड़ा में कफ सिरप की वजह से जो बच्चों की मौत हुई थी उस मुद्दे को उठाया है और बड़ा प्रदर्शन आज कांग्रेस कर रही है विधानसभा परिसर के भीतर। आप देखिए हाथों में जो कांग्रेस ने बच्चों के छोटे छोटे पुतले लिए हुए हैं, जिसके जरिए जो आप देखिए सामने पॉइजन कफ सिरप और ये हाथी में आप देखिए सामने एक छोटा सा बच्चा जो है वो गोद में ली हुई है कांग्रेस के विधायक, और इसके साथ ही एक राक्षस जो है कफ सिरप रूपी राक्षस, उसे लेकर के नेता प्रतिपक्ष जो है उमंग सिंघार वो भी यहाँ पे मौजूद है और एक मंच की तरह, एक रंगमंच की तरह यहाँ पे बताया जा रहा है कि कैसे यहाँ पे जो पूतना राक्षस है कफ सिरप रूपी राक्षस, और साथ ही में नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार, साथ ही में आप नीचे अगर देखें तो छोटे छोटे बच्चे के प्रतीकात्मक स्वरूप जो छोटे पुतले हैं बच्चों के और कफ सिरप का मॉडल वो लेकर के कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप जिसकी वजह से मौतें हुई थी बच्चों की बड़ी संख्या में छिंदवाड़ा में, उसे लेकर के आज ये बड़ा प्रदर्शन हो रहा है विधानसभा के ठीक परिसर के भीतर। ये बड़ा प्रदर्शन आज कांग्रेस के विधायकों की तरफ से किया गया है, जहां पे उन्होंने कफ सिरप को लेकर के जो मौतें हुई थी छिंदवाड़ा में उसके जरिए मध्य प्रदेश सरकार पर हमला बोला है और स्वास्थ्य मंत्री के इस्तीफे की मांग यहां पर तमाम कांग्रेस के विधायकों ने की है।